तो हमारे आज के स्पONSर है कैनिल भाई जो ये पूरी ट्रिप का खर्चा देने वाले हैं सुनाई नहीं दिया लोग <laughs> दुबई में मेरे को फ़ोन भी ले देने ले देंगे आईफ़ोन हेलो गाइस वेलकम बैक टू माय ब्लॉक चैनल मैं मुझे तो फर्स्ट टाइम जाऊँ शु इंटरनेशनल ट्रिप मारवा મેડમ એકવાર જઈ આવ્યા છે સિંગાપુર મારું પહેલી વાર છે એટલે હું ખુદ એક્સાઇટેડ છું તો મજા આવશે અત્યારે જો કે અમારું પેકિંગ ચાલુ છે રાતના અગિયાર વાગ્યા છે બટ પેકિંગ કરતાં અમારે આઈ થિંક સો એક વીક લાગ્યો છે એક વીકથી તૈયારી ચાલુ હતી આ બેગ નીતુની છે જો એને એના ખાડા કેટલા લીધા છે

અને એક જોડી પહેરવાના છે અહીંયા એટલે એના પણ ચાર જોડી થયા અને મારા પાંચ જોડી છે એમાં કઈ ફરક નથી લાંબો જો કે હું તો ફર્સ્ટ ટાઈમ જાઉં છું એટલે મને તો વધારે એક્સાઇટમેન્ટ હોય એટલા માટે હું વધારે લઉં તમે તો જઈ આવ્યા છો એક એક વાર તોય તે એવું કઈ હોય કે પહેલી વાર જતા હોય તો નગરા ખાવડા લઈને જવાનું વાત સહી છે હજુ નાસ્તો બાકી છે સૂકો નાસ્તો લેવાનો છે એ પણ લેશું પણ બ્લોગને તમે છેલ્લા સુધી જોજો ધમાલ મસ્તી બૂમ પડાવવાની છે પણ અત્યારે અમારી બેગ બેગ બધું પેકિંગ ચાલી રહ્યું છે રાતના વાગી ગયા છે અને અર્લી મોર્નિંગ અમારે નીકળવાનું છે બોમ્બે એરપોર્ટ માટે સો બધું પેક કરીને ફટાફટ સુઈ જઈએ અને સવારમાં વહેલા જાગીએ ઓકે તમે સુધી જોજો બહુ મજા આવશે અને જેટલા બી નવા સબસ્ક્રાઈબર છે ફટાફટ સબસ્ક્રાઈબ કરી દો ચેનલ ને અને આ વ્લોગને તમારા ફ્રેન્ડ્સ ફેમિલીમાં શેર કરી દેજો તો સવાર થઈ ગઈ છે અને આપણો સામાન બધો પેક થઈ ગયો છે ચાલો તો ફાઇનલી અમે એરપોર્ટ માટે રેડી થઈ ગયા છીએ એરપોર્ટ નીકળવા માટે અને હવે વ્લોગ આપણે હિન્દીમાં બનાવીશું કેમ કે જઈએ છીએ આઉટ ઓફ કન્ટ્રી અને બે મેન આઉટ ઓફ કન્ટ્રી જઈએ છીએ એટલા માટે આપણે હિન્દીમાં બ્લોગ બનાવશું ઇસકો થોડા ઓછા આતા હૈ હિન્દી મેરે કો ફૂલ આતા હૈ હા જો મેલે કો ફૂલ આતા હૈ જેસે ठीक है तो ये हमारा पहला एपिसोड रहेगा तो अभी हूँ मैं इंडिया में वो भी मेरे घर पे मेरे होम टाउन पे ठीक है अभी मैं निकल रहा हूँ बॉम्बे के लिए फिलहाल एयरपोर्ट ही जा रहा है एयरपोर्ट से हमारी फ्लाइट है रात को नौ साढ़े नौ बजेगी तो हमें सात बजे तक एयरपोर्ट पर पहुँचना है ठीक है क्योंकि साढ़े बजे का टाइम है दो घंटे पहले हमें एयरपोर्ट पर एंट्री लेनी है इसीलिए अभी हम सुबह में सात बजे घर से निकल रहे सूरत से ठीक है सूरत से जाएंगे बॉम्बे ठीक है बाकी आप कंटिन्यू कीजिए रास्ते में हम कुछ क्या करते हैं कैसे जाते हैं मैं आपको दिखाता हूँ बाकी मज़ा तो आने ही वाला है यानी कि मौज आने वाली है ठीक है तो जो भी कंटिन्यू तो अभी हम लोग निकल चुके हैं घर से ऐसे मैडम तो पीछे बैठ गए और हमारे साथ है क्या नाम है आपका आर आरिफ भाई आज हमारे साथ आरिफ भाई है जो हमें छोड़ने आ रहे हैं एयरपोर्ट ठीक है और अभी हमारे साथ और दो बंदे हैं जिसको हम लेने के लिए जा रहे हैं ठीक है थीके? और पहुंच रहे थोड़ी देर में उसको साथ में लेंगे और कंटिन्यू हम निकलेंगे सात बजे से पहले हमको पहुंचना है थोड़ा लेट भी हो चुके हैं हम सुबह में लेकिन देखेंगे आरिफ भाई लेके पहुँचा देंगे टाइम टू टाइम पहुँचा दोगे ना हाँ पहुँचा देंगे उनको. ये मूर्खा ये आने वाला था, था आगे मेरे आगे साथ में और एक ये बंदा ये हमारा कैनला और ये भाई आपका नाम क्या है ये जैनला और केनला ये दोनों का माल है सामान है, माल है, है, है। सामान माल, माल सामान ऐसा अभी ज्यादा ज्यादा बैग हो गया ज्यादा लव यू अफरीन अफरीन ऐसा क्या नाम बोला था आरिफ भाई सॉरी मेरा भैया का नाम ही नहीं मेरे को सुन है

सो so, ये जो हमारी सवारी है आज की सभी लोग जितने भी लोग आपको दिख रहे हैं एक दो तीन वो मेरे पीछे वाली ठीक है सब इंटरनेशनल ट्रिप एक बार दो बार लगा के आए हैं और मेरा फर्स्ट टाइम है तो कैनिल सर आपने आ, कौन सी फ्लाइट बुक की है मेरे लिए एयर इंडिया एयर इंडिया ओके तो हमारे आज के स्पॉन्सर है कैनिल भाई जो ये पूरी ट्रिप का खर्चा देने वाले हैं <laughs> सुनाई नहीं दिया वो है ना दुबई में मेरे को फोन भी ले दे आईफोन सॉरी फिफ्टीन प्रो मैक्स लेने वाले मेरे को सुनाई नहीं दे रहा है अभी okay. कुछ नहीं सुनाई दे रहा उसको ये कैनला उसके बाद वो जैनला ठीक है और मेनला नहीं ये नीतूला निकला नीतूला सिंगापुर और निकला सिंगापुर में सब ला करते हैं ना तो ये नीतूला एक केनला और ये जैनला माई सेल्फ निक ओके okay. तो वैसे हम तो निकल चुके हैं अभी छः सात घंटे लगेंगे एयरपोर्ट के लिए और एक बंदे है हमारे साथ उसको तो रात की दो बजे की फ्लाइट है हमारे साढ़े नौ बजे की है ठीक है ठीक है ठीक है तो अंदर हमें होल्ड लीधो है होटल है मैडम जो तो आपने चिखली पहुंचा हिंदी ओ सॉरी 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 अभी हम चिखली पहुंचे है और एक छोटा सा होटल लिया है होटल अल्फा इरफान भाई क्या नाम था आरिफ भाई सॉरी आरिफ भाई ये होटल पे हमारा दूसरा है इससे पहले भी हम एक बार आ चुके थे और इसका रील्स भी आया हुआ था कि एक फॉरवील वाला ने बाहर रोड से सीधा आके होटल में घुसा दी थी गाड़ी और उसका न्यूज में आया भी था तो अभी तो उसने सब रिनोवेशन कर दिया है मैं आपको अभी दिखाऊंगा थोड़ी देर में लेकिन नीतू को सीट मिली है पीछे की क्योंकि उसको सोना है नींद उसकी कंप्लीट नहीं हुई है और वहाँ पे वो आराम कर रही है बढ़िया बढ़िया हाँ और उसका थोड़ा सर दर्द होने लगा है लेकिन फ्लाइट में बैठेगी ना तब और सर दर्द ज्यादा हो जाएगा क्योंकि ये अपने वो है ना कान के बंबूरे वो बंद हो जाएंगे तो <laughs> चलो फटाफट जाते हैं थोड़ा बहुत फ्रेश होते हैं चाय बाय पीते उसके बाद वापिस निकलते और अभी बज गए सुबह के दस ठीक है चलो तो चाय नाश्ता करते हैं चल आ जा तेरे को तेरे को अंदर ही रहना है क्या नहीं ये उठाओ तो सही अच्छा उठाओ चलो उठा देते हैं चलो मैडम को बाहर निकालते हैं चलो आ जाओ यहाँ पीछे पीछे बैठे थे सो ये सो सु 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 सु, सु, सु चल चलो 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 ये है होटल अल्फा और यहाँ से फोर व्हील घुसा दी थी पूरा अंदर ये सब तोड़ के अंदर चले गए थे चल इधर आ जा હોટ આવી ગયો છે સાંજે વાગ્યા આજુબાજુ અને હજુ અમે બપોરના બાર જ વાગ્યા છે અને જોકે બોમ્બે માં તો અમે એન્ટ્રી કરી લીધી છે અને હવે બે કલાક જેવું લાગશે પણ અમે વચ્ચે વચ્ચે હોલ્ટ લેતા લેતા જશું જો અત્યારે એક હોલ્ટ આવ્યો છે દરબાર દા ઢાબા ડિસેન્ટ દરબાર દા ઢાબા અને અહીંયા થોડુંક ચા પીએ આપણે પીવી છે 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 ચા ખાવું પીવું ભૂખ ભૂખ લાગી લાગી ઓકે તો પહેલા આપણે થોડુંક ફ્રેશ મોટું બધું ધોઈ લઈએ કેમ કે ગરમી બહુ થાય છે અને એક ન્યૂઝ આવ્યા છે અમે લોકો વચ્ચે ઇન્સ્ટાગ્રામમાં લાઈવ થયા હતા તો લોકોની કોમેન્ટ આવતી હતી કે ભાઈ અહીંયા દુબઈમાં વરસાદ સ્ટાર્ટ થઈ ગયો છે અને દુબઈના કન્ટ્રીમાં એલર્ટ આપી દીધું છે એટલે થોડાક લોચા થશે પણ આપણે પહોંચીને જોઈએ શું હાલત છે શું સિચ્યુએશન છે और एग्जांपल आप गुजराती में व्लॉग न तो लेवाना तो पण આપણે બોલી ગયા છે કાઈ ને આની પછી ને ક્લિપ આપણે હિન્દીમાં ઓકે તો ચલો પહેલા હમ ફ્રેશ હો જાતા હૈ હમે ભી હમે ભી હમ હો જાતા હૈ પહેલા ફ્રેશ ઓર દુબઈ મે જાકે હમ અપની લેંગ્વેજ ભી ચેન્જ કરેંગા ઠીક હે આપ સબકો મજા આયેગા સુનને મે બહોત બઢિયા કોમેડી હો જાયેગા ઠીક હે જો ફટાફટ ફ્રેશ હોતે ચલો લેટ્સ ગો અભી dopar ke 2 2 3 baje hai aur abhi hum pahuche hai hotel fountain और हमारा दोपहर का खाना बाकी था इसीलिए हम थोड़ा बहुत कुछ खा लेंगे और बाकी फ़्लाइट में तो मिलने ही वाला है क्योंकि हमने फ़्लाइट ही ए बुक की है जो खाना इंक्लूड है एयर इंडिया की फ़्लाइट बुक की है और वैसे मैं भी रास्ते में एक एक आध घंटा तो मैं सो ही गया था क्योंकि रात को नहीं सोया था वो तो पैकिंग के चक्कर में और मैडम भी नहीं सोई थी इसलिए रास्ते में एक घंटा नींद ले ली है इसलिए फ़्लाइट में दिक्कत नहीं आएगी फ़्लाइट में मैं तीन साढ़े तीन घंटे का सफ़र है वो पूरा जगना वाला है सोने का नहीं है ठीक है तो फिलहाल हम यहाँ पे एक वाटिका रेस्टोरेंट है गार्डन रेस्टोरेंट ये मेरे पीछे उसका नाम वाम लिखा है यहाँ पे गार्डन है और ये हमारी गाड़ी है सॉरी ये नहीं ये हमारी गाड़ी है ये मेरी बीवी है ठीक है फिलहाल हम थोड़ा बहुत कुछ खा लेते हैं दोपहर का काट दो ढाई बज चुका है और ज़बरदस्त धूप भी लगी है हमें तो खा लेते हैं उसके बाद वापस तो बढ़िया सा होटल है वाटी का और यहाँ पे सब मिलेगा खाने में पूरा वेजी है इसलिए हम यहाँ पे रुके हैं बहुत बहुत धन्यवाद